घर में ना सबको वायरल हुआ हुआ है, तो सबको अब बुखार तो उतर गया है लेकिन खांसी हो गई है। तो उसके लिए आज एक ना बहुत ही बढ़िया बता रही हूँ। जो बेसन होता है ना, उसका शीरा 1 चम्मच हमने, 1 कड़छी हमने बेसन ले लिया है। उसको थोड़ा घी डाल के भून लेंगे। इससे जो सूखी खांसी है ना, उसमें तो बहुत ही जल्दी आराम पड़ जाता है। गरम गरम आप इसको पी के सो जाएं तो बहुत जल्दी आराम पड़ेगा। देखिए बेसन का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। मैंने ये 4 लोगों के हिसाब से बनाया है, तो मैंने इसमें 6 चम्मच चीनी ऐड करी है, अप्रॉक्सीमेटली 1.5 चम्मच 1 कप के लिए। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। देखिए अब पानी उबल गया है और ये शीरा हमारा रेडी है। ये एकदम बिल्कुल पतला पतला बना है और इसको हम गरम गरम पी लेंगे। इंजॉय।